आओ बच्चों, आज हम पढ़ेंगे वर्ड्स। बर्ड्स चार्ट, बर्ड्स का नेम। सबसे पहले है ये पैरट, PARROT, पैरट। पैरट मतलब तोता। ये है पिजन, PIGEON, पिजन। पिजन मतलब कबूतर। ये है पिकॉक, PEACOCK, पीकॉक। पीकॉक मतलब मोर। क्रो, CROW, क्रो। क्रो मतलब कौवा। डव, DOVE, डव। डक मतलब फख्ता। कोक, COCK, कोक। कोक मतलब मुर्गा। हैन, HEN, हैन। हैन मतलब मुर्गी। डक, DUCK, डक। डक मतलब बतख। यह है स्टारलाइन, STARLING, स्टारलाइन मतलब मैना। मैना या फिर तेलियर। स्पैरो, SPARROW, स्पैरो। स्पैरो मतलब चिड़िया। होपे, HOOPE, होपे मतलब हुदहुद। पार्ट्रिज, पार्ट्रिज, PARTRIDGE, पार्ट्रिज मतलब तीतर। स्वान, SWAN, स्वान। स्वान मतलब हंस। काइट, KITE, काइट। काइट मतलब चील। ओल, OWL, ओल। ओल मतलब उल्लू। कोयल, KOEL, कोयल। कोयल मतलब पपीहा। वुड पिकर, WOOD, वुड पिकर, PECKER, वुड पिकर। वुड पिकर मतलब कठफड़वा। कठफड़वा। भुलटूर, VULTURE, भुलटूर। भुलटूर मतलब गिद्ध। गिद्ध। ईगल, EAGLE, ईगल। ईगल मतलब गरुड़। गरुड़। रोलर, ROLLER, रोलर। रोलर मतलब नीलकंठ। नीलकंठ। वैगटुक, वैगटुक मतलब खंजन। खंजन। कुकू, CUCKOO, कुकू। कुकू मतलब कोयल। ऑस्ट्रिच, OSTRICH, ऑस्ट्रिच मतलब शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग। किंगफिशर, KINGFISHER, किंगफिशर। किंगफिशर मतलब राम चिड़ैया। राम चिड़ैया। स्काईलार्क, नेक्स्ट स्काईलार्क। स्काईलार्क मतलब चकवा। चकवा। कॉपर स्मिथ, COPPER SMITH, कॉपर स्मिथ। कॉपर स्मिथ मतलब टठेरा। टठेरा।
नाइटेंगल, NIGHTINGALE, नाइटेंगल। नाइटेंगल मतलब बुलबुल, बुलबुल। गोल्डन ओरियल, GOLDEN, गोल्डन, ORIOLE, गोल्डन ओरियल। पिलक, गोल्डन ओरियल मतलब पिलक। ओके बच्चों, आज के लिए ये समाप्त। चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो और दोस्तों को इस वीडियो को शेयर करो। तब तक के लिए अपने और अपनों का ख्याल रखो। टेक केयर, बाय।